हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल रेड चिली तड़का। आज मैं शेयर कर रही हूँ गुलाब जामुन की रेसिपी। एक बार आप मेरे तरीके से गुलाब जामुन ज़रूर बनाकर देखिएगा। ये बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। इससे मैं जब भी अपनी नई वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी। गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले हम शुगर सिरप बनाएंगे। तो इसके लिए हम लेंगे 2 कप पानी और 1.5 कप चीनी। इसमें बॉईल आने देंगे। जब चीनी मेल्ट हो जाएगी तो 2 इलायची और कुछ बूंदें हम नींबू के रस की डालेंगे। कुछ देर मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और एक तार की हमें पतली चाशनी बनानी है। तो देखिए, इसको हम चेक करेंगे और ये एक तार की चाशनी बन चुकी है। अब फ्लेम को ऑफ करेंगे। अब गुलाब जामुन का डो बनाएंगे तो उसके लिए हम 1 कप मिल्क पाउडर लेंगे। इसमें 2 चम्मच हम मैदा डालेंगे और 2 चम्मच ही हमें सूजी लेनी है। चौथाई चम्मच इलायची पाउडर लेंगे। इसका हमें एक सॉफ्ट डो बनाना है। अब हाथ पर 1 से 2 चम्मच हम तेल लगाकर इसका सॉफ्ट डो बनाएंगे। जितनी अच्छी तरह से हम गूँथेंगे गुलाब जामुन हमारे उतने ही अच्छे बनेंगे। अब इसकी हम बॉल्स बनाएंगे तो हल्का सा हाथ पर ऑयल लगाकर इसकी हम बॉल बनाएंगे। तो बॉल्स हमें थोड़ा छोटी बनानी है। बॉल्स बनाते हुए ये ध्यान करें कि इसमें कोई क्रैक्स ना रहे। बस बाकी की बॉल्स भी हम इसी तरह बनाएंगे। सभी बॉल्स हमारी बन चुकी हैं। अब हम ऑयल गर्म करेंगे। तो ऑयल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बस इसमें हमें बॉल्स को डाल देना है और लो फ्लेम पर ही हमें बॉल्स को सेकना है। लो फ्लेम पर ही सेकते हुए देखिए इनका थोड़ा साइज़ बड़ा हो चुका है और सेकते हुए हमें कम से कम इसमें 5 से 7 मिनट लग जाएंगे, लेकिन लो फ्लेम पर ही हम सेकेंगे। अब सिक जाने के बाद हम इनको चाशनी में डालेंगे। तो देखिए चाशनी हमारी तैयार है। तो इसमें हम इन बॉल्स को डाल देंगे और डालने के बाद एक बॉईल लेंगे। चाशनी में डालकर बॉईल लेने से गुलाब जामुन ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती हैं। तो बॉईल लेने के बाद 3 से 4 घंटे हम इनको ऐसे ही छोड़ देंगे। जितनी ज़्यादा देर चाशनी में गुलाब जामुन रहेंगी उतनी ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती हैं। यहाँ गुलाब जामुन को चाशनी में 6 घंटे हो चुके हैं और देखिए 6 घंटे बाद ये कितनी सॉफ्ट हो चुकी हैं। बस अब हम इन्हें सर्विंग बाउल में निकालेंगे। तो अब हमारी गुलाब जामुन बिल्कुल तैयार हैं। आई होप कि आपको मेरी ये गुलाब जामुन की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।